अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खाना खाने की सुन्नतें। नंबर 1 दस्तरखान बिछाना। नंबर 2 दोनों हाथ घुटनों तक धोना। नंबर 3 खाना खाने से पहले की दुआ पढ़ना। नंबर 4 एक जानू या 2 जानू बैठना। नंबर 5 दाएं हाथ से खाना। नंबर 6 अपने सामने से खाना। नंबर 7 3 उंगलियों से खाना। नंबर 8 अगर लुकमा गिर जाए तो उठाकर खा लेना। नंबर 9 बर्तन और उंगलियों को 4 कर साफ करना। नंबर 10 टेक लगाकर ना खाना। नंबर 11 खाने में आइब ना निकालना। नंबर 12 बहुत ज़्यादा गर्म ना खाना। नंबर 13 खाना खाने की बाद की दुआ पढ़ना। नंबर 14 खाने के बाद हाथ धोना और कुल्ली करना। जज़ाकल्लाह।